अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यासर ऑटो कार डिटेल। आज हमने सुजुकी मेहरान की रिंगें डाली हैं। गाड़ी स्टार्ट है और कुछ हजरात कहते हैं जी रिंगें चलती नहीं है। इसकी पहले भी रिंगें डली हुई थी मगर हमने फिर डाली हैं। जब आपकी गाड़ी का बोर्ड सही होता है तो क्यों नहीं रिंगें चलती, बेहतरीन चलती हैं, नए के जैसी चलती है। गाड़ी स्टार्ट है, सिलेंसर गाड़ी का खुला हुआ है, आप साउंड दे रहे हैं। पानी देखिए किस तरह सुकून से खड़ा हुआ है, कोई बबल नहीं, कोई कुछ नहीं। तो गाड़ी भी बिल्कुल स्मूथ खड़ी है। और हमने इसकी हेड की वाल ग्रैंड करवा ली हैं ताकि वो साउंड अच्छा रहता है और एवरेज बहुत अच्छी होती है। सिलेंसर गाड़ी का खुला हुआ है, काला स्याह था सिलेंसर, पहले गंदा ऑयल उसमें बहुत ज़्यादा था। सिलेंसर में तेज़ाब डाल के सिलेंसर भी इसका वॉश करेंगे और इंशाल्लाह गाड़ी पीछे पानी फेंकेगी और ऑयल कम नहीं करेगी, बिल्कुल नए इंजन की तरह हो जाएगी इंशाल्लाह ताला।